કરીશું 100 ન્યૂઝની. ફાઇઝરની કોરોના વેક્સિન 12થી 15 વર્ષના બાળકો પર છે અસરકારક. કંપનીએ કરેલા ટ્રાયલમાં વેક્સિન 100% અસરકારક હોવાનો કંપનીનો દાવો. દેશના તમામ વેક્સિનેશન સેન્ટરને તમામ અને સાર્વજનિક રજાના દિવસે રહેશે ચાલુ. એપ્રિલ મહિના માટે સરકારે જાહેર કર્યું જાહેરનામું. કોરોનાની વેક્સિન સગર્ભા મહિલા અને બાળકો માટે અસરકારક. વેક્સિન પર કરેલા રિસર્ચમાં કરવામાં આવ્યો મોટો દાવો. પ્રેગ્નન્ટ મહિલાઓમાં એન્ટીબોડી બનવામાં વેક્સિન અસરકારક. કોરોનાના રસીકરણનો આજથી ત્રીજો તબક્કો. તો 45 વર્ષથી વધુ ઉંમરનાને આજે અપાશે રસી. 40 કરોડથી વધુ લોકોને રસી લગાવવાનો છે લક્ષ્યાંક. તો કોવિડના કેસ વધતા પાછળ બેદરકારી અને ઉદાસીનતા જવાબદાર. દિલ્હીની આરએમએલ હોસ્પિટલના જાણીતા તબીબે કહ્યું કોવિડના પ્રોટોકોલનું ઉલ્લંઘન થયું એ ખોટી બાબત. લવજેહાદ વિરુદ્ધ કાયદા મામલે ગૃહમાં પ્રદીપસિંહે રજૂ કર્યું બિલ. કહ્યું કે દીકરી તો પારકી થાપણ છે, જેહાદીના હાથમાં ન જવી જોઈએ. આ અમારો કોઈ રાજકીય એજેન્ડા નથી. ગૃહમંત્રીના નિવેદન પર ધાનાણીએ કહ્યું કે 1954માં સંસદમાં સ્પેશિયલ મેરેજ એક્ટ લાગુ કર્યો હતો. ગામડાની મહિલાઓ તળપદી ભાષામાં બોલે છે જેહાદ એટલે ઝુંબેશ. પ્રેમ સાથે છેડછાડ કરનારનો વિનાશ થાય છે. ઇમરાન ખેલાવાલાએ ગૃહમાં ફાડી બિલની કોપી. કહ્યું કે આખા બિલમાં ક્યાંય લવ જેહાદનો ઉલ્લેખ નથી. પ્રદીપસિંહે કહ્યું કે બિલ ફાડીને મારી લાગણીને ઠેસ પહોંચાડી. ધર્મ સ્વતંત્ર સુધારા વિધેયક મુદ્દે કોંગી ધારાસભ્ય ગ્યાસુદ્દીન શેખે જણાવ્યું કે મારા માટે આ શરમજનક દિવસ છે. રાજકીય ઇરાદા પાર પાડવા માટે બિલ લાવવામાં આવ્યું. તમે કોઈને પ્રેમ ન કરી શકો તો નફરત પણ ન જ કરશો. કોંગ્રેસના ધારાસભ્યના નિવેદન ઉપર ભાજપના સભ્યોએ થપથપાવી પાટલી. ગેનીબેન ઠાકોરે કહ્યું કે માતા પિતાની સહમતિથી લગ્ન થાય એ જરૂરી. દીકરીના ગામના જ સાક્ષી હોવા જોઈએ. લવ જેહાદ બિલ પર ભાજપના એમએલએ હર્ષ સંઘવીએ જણાવ્યું કે શું મુસ્લિમ એમએલએ લવ જેહાદને આગળ વધારવા માંગે છે. જો કોઈ મુસ્લિમ યુવતીઓ સાથે અન્યાય થશે તો હું ફરિયાદી બનીશ. કોવિડના નવા સ્ટ્રેનને લઈને એસએમસી કમિશનરે કહ્યું કે 10 વર્ષથી ઓછી ઉંમરના બાળકોમાં ફેલાઈ રહ્યું છે સંક્રમણ. બાળકોને માસ્ક ફરજિયાત પહેરાવા કરી અપીલ. સુરતની સિવિલ હોસ્પિટલના સત્તાધીશોનો તગલકી નિર્ણય. કોવિડ હોસ્પિટલમાં સ્માર્ટફોન પ્રતિબંધિત. પરિવારજનોને માત્ર સાદો ફોન લઈ જવા મંજૂરી. સુરતથી દીવ આવેલી ક્રુઝની મહિલા કર્મી કોરોના પોઝિટિવ. મહિલા કર્મચારીને દીવ હોસ્પિટલમાં દાખલ કરાઈ. ક્રુઝમાં મુસાફરી કરનાર મુસાફરોને પણ કોવિડનું જોખમ. આજથી 45 વર્ષથી વધુ ઉંમરના વ્યક્તિને વેક્સિનેશન. અમદાવાદમાં 11 કમ્યુનિટી સેન્ટર ઉપર કોવિડ સામે રસીકરણ અભિયાન. તો સરકારી શાળા, અર્બન હેલ્થ સેન્ટર, ટાગોર હોલ, ટાઉન હોલ, સિવિલ અને 16 સિવિલમાં વેક્સિનેશન. અમદાવાદમાં બપોરના સમયે પણ કોરોનાના ટેસ્ટિંગ માટે લાઇન. રેપિડ ટેસ્ટ કરાવવા માટે ડોમ પર લાગી લાંબી લાઇન. પોચ વિસ્તારમાં લોકોએ લગાવી લાઇનો. વડોદરામાં કોર્પોરેશન અને એમએસયુ દ્વારા નવું વેક્સિન સેન્ટર ઉભું કરાયું. એમએસયુના કર્મચારીઓએ પરિવાર સાથે લીધી વેક્સિન. 250થી વધુ લોકોએ વેક્સિન સેન્ટરમાં લીધી વેક્સિન. વડોદરાની આવકવેરા વિભાગની ઓફિસમાં 40થી વધુ લોકોને કોવિડ. કોવિડના કેસ વધતા 3 દિવસ માટે કચેરી બંધ રાખવાનો નિર્ણય. અમદાવાદ રેલવે સ્ટેશન પર મહારાષ્ટ્ર સિવાયના રાજ્યોમાંથી આવતા લોકોનું નથી થતું ટેસ્ટિંગ. સ્વૈચ્છિક આવનારા મુસાફરોના જ થઈ રહ્યા છે ટેસ્ટ. રાજસ્થાનથી ગુજરાતમાં આવતા મુસાફરોએ આપવો પડશે રિપોર્ટ. શામળાજીની રતનપુર બોર્ડર પર ચેકપોઇન્ટ ઉભા કરવામાં આવ્યા. કેટલાક વાહન ચાલકોને પરત પણ મોકલવામાં આવ્યા. આરટીપીસીઆર વગર નાગરિકોને ગુજરાતમાં નહીં આપવામાં આવે એન્ટ્રી. અમદાવાદ એરપોર્ટ પર પેસેન્જરોને આરટીપીસીઆર ટેસ્ટ ચેક કર્યા બાદ જ એન્ટ્રી. તો રિપોર્ટ હોવા છતાં ટેસ્ટ ફરીથી કરાવાતા હોવાનો મુસાફરોનો આક્ષેપ. બનાસકાંઠાની 4 બોર્ડર પર ટેસ્ટ બાદ જ પ્રવેશ. રાજસ્થાનથી ગુજરાતમાં પ્રવેશતા તમામનું ચેકિંગ. તમામ મુસાફરોનું ટેસ્ટ કરીને જ પ્રવેશ આપવામાં આવશે. અમદાવાદમાં 24 કલાકમાં વધુ 25 માઇક્રો કન્ટેનમેન્ટ ઝોનનો વધારો. હાલમાં 273 જેટલા વિસ્તાર માઇક્રો કન્ટેનમેન્ટ ઝોનમાં. સુરતમાં 25થી વધુ વિસ્તારોમાં સૌથી વધુ સંક્રમિત. ગોપીપુરા, ચોકબજાર, નાનપુરા, સગરામપુરા, બેગમપુરા, અઠવા, અલથાણ તેમજ સિટી લાઇટમાં સૌથી વધુ સંક્રમણ. સુરત મનપા દ્વારા ટેસ્ટિંગ પ્રક્રિયા તેજ કરવામાં આવી. સેન્ટ્રલ મોલમાં 17 કેસ પોઝિટિવ મળતા મોલ બંધ કરવામાં આવ્યો. 240 લોકોનું કરાયું હતું ટેસ્ટિંગ. અમદાવાદમાં કોરોનાના વધતા સંક્રમણ વચ્ચે ખુલ્યા જીમ. સંચાલકોએ કહ્યું કે એએમસી બંધ કરાવતી વખતે કોઈ નોટિફિકેશન નથી કરતું. પોલીસના જાહેરનામામાં પણ જીમનો ઉલ્લેખ નથી.
ભાવનગરમાં કોવિડના કેસ વધતા જિલ્લા પંચાયતોનો મહત્વનો નિર્ણય, સામાન્ય જનતાના પ્રવેશ પર પ્રતિબંધ, અગાઉથી અધિકારી સાથે ફોન ઉપર અપોઇન્ટમેન્ટ લેવી પડશે। तो कोविड ना केस वधता आणंदना उमरेठना पणसोरा गाम में लॉकडाउन, पणसोरा ग्राम पंचायत जाहिरनामू बहार पाड्यू, आज थी 15 एप्रिल सुधी रहेशे लॉकडाउन। एएमसी दाणापीठ नी ऑफिस में ग्रांट इन एड हेल्थ एंड फेमिली वेलफेर ना कर्मचारी पहुंचा, 9 महीना थी कोरोना वोरियर ने नथी मळ्यो पगार, 20 अर्बन हेल्थ सेंटरों कर्मचारी करे छे संचालन। गांधीनगर मनपानी चूंटणी उम्मीदवारी फॉर्म भरवानो आज छेल्लो दिवस, कलेक्टर कचेरी में भाजप कोंग्रेस उम्मीदवारों की भीड़। गांधीनगर भाजप निरीक्षक अमित ठाकरे जणाव्यु के कांग्रेस ने उम्मीदवार न मळ्या की स्थिति, भाजपना तमाम 44 उम्मीदवारों की जीत निश्चित है, नो रिपीट थियरी थी भाजपने लाभ थशे। गांधीनगर नवा सीमांकन थी कांग्रेस विपक्ष नेता शैलेन्द्रसिंह बिहोला की टिकट कपाई, कांग्रेसे 15 में मात्र 5 कोर्पोरेटर ने ज कर्या रिपीट। जूनागढ़ शहर भाजप युवा प्रमुख नु राजीनामु, चेतन गजेराए आप भाजप में राजीनामु आप आम आदमी पार्टी में जोड़ाया। मुख्यमंत्री विजय रूपाणीए चोटीला रोपवे ने आपी मंजूरी, चोटीला में बनशे रोपवे, जूनागढ़ अंबाजी और पावागढ़ में छे रोपवे सर्विस। कोड़ीनार में अंबुजा सीमेंट कंपनी नो मुद्दे एमएलए मोहन वाड़ाए गृह में उठाव्यो सवाल, कहूं कि खेडूतोना पाकों पर भारे असर थती होवानो आरोप, वारंवार फरियाद छता कोई कार्यवाही नहीं कराई। आजथी सुजलाम सुफलाम जलसंचय अभियान ना चौथा तबक्का प्रारंभ, 31 मे सुधी चालशे जलसंचय अभियान। तो कोरोना काल में पण एएमसी ने प्रॉपर्टी टैक्स की जंगी आवक, 2020-21 प्रॉपर्टी टैक्स की 1121.24 करोड़ की आवक, गत वर्ष करता चालू वर्षे रूपया 48.66 करोड़ वधारो। पाटण एचएनजीयू में कथित कौभांड मामले प्रदेश एनएसयूआई की अध्यक्ष की आगेवाणी में विरोध, होबाड़ा ने जोता यूनिवर्सिटी दरवाजा कराया बंद, पुलिस एनएसयूआई ने रोकाता होबाड़ो साथ सूत्रोच्चार कर्यो। अमदावाद एरपोर्ट पर कार पार्किंग चार्ज में वधारो, 30 मिनिट माटे कार पार्किंग 90 रूपया चुकवा पड़शे, अगौ 2 कलाकना कार पार्किंग चार्ज हतो 80 रूपया। वडोदरा बुजेटा गामनी दूध मंडी बंद थता सभ्यों में विरोध, दूधना रूपया न चुकवाता डेरी खाते दूध ढोड़ी ने कर्यो विरोध। राजकोटना मौड़ी विस्तार में रोड नुं काम न थता लोकोने परेशानी, एक वर्षथी भूगर्भ लाइन तूटता पीवानुं पाणी भळी रह्युं छे। ભાવનગરના તળાજાના પસ્વી ગામમાં ખેડૂતોએ હાઈવે પર કર્યો ચક્કાજામ, વિસ્મારા હાઈવે પર ટોલનાકા બંધ કરો ના ખેડૂતોએ લગાવ્યા નારા। અમદાવાદમાં મેટ્રો ટ્રેનની કામગીરીનો ધમધમાટ, આજ રાતથી 3 એપ્રિલના રાત્રે 11 વાગ્યા સુધી જીવરાજ બ્રિજ વાહન વ્યવહાર માટે રહેશે બંધ। રાજ્યમાં આગામી 3 દિવસ આકરો તાપ રહેવાની આગાહી, તો સૌરાષ્ટ્ર અને કચ્છમાં 3 દિવસ હીટવેવની આગાહી, ગીર સોમનાથ જૂનાગઢ પોરબંદર દીવમાં પણ હીટવેવની અસર રહેશે। सूरत में दांडी यात्रा छापराभाठा वरियार पहुंची, तो पुलिस कमिश्नर अजय तोमरे यात्रा स्वागत करू, यात्रा साथ कमिश्नरे चाली ने लोगों उत्साह वधार्यो। मध्यप्रदेश मुख्यमंत्री शिवराज सिंह 2 दिवस परिवार साथ गुजरात की मुलाकात, दहेज खाते नर्मदा नदी और समुद्र संगम स्थले करी पूजा। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी खाते एकता क्रूज बोट बंद, रिवरबेड पावर हाउस करायु बंद, नर्मदा नदी की जलसपाटी में घटाड़ो थता लेवायो निर्णय। सतत 5 महीना जीएसटी कलेक्शन में वृद्धि, मार्च में रूपया 1.23 लाख करोड़ जीएसटी कलेक्शन थयु, तो मार्च 2020 करता जीएसटी कलेक्शन 27% वध्यु। भरूचनी झगड़िया की वायोलिन कंपनी में भीषण आग, कंपनी में आग लागवा कारण अकबंध, आग ने काबू में लेवानी कामगीरी हाथ धराई। अमरेली खांबा कांटाड़ा नजीक डूंगर में आग, तो कांटाड़ा सुड़धार डूंगर पर्वतमाला में लागी आग, वारंवार आग की घटना थी वन्यजीवों की सुरक्षा जोखम में। सूरतना वेसु विस्तार में पुण्यभूमि रेसिडेंसी ने 11 माले आग, आग में घर वखरी नो सामान बढ़ी थी गयो खाख, दुर्घटना में कोई जानहानि नहीं। स्पर्धात्मक परीक्षा की तैयारी करता उम्मीदवारों की वधी चिंता, एकाउंट ऑफिसर मेन्स पीएसआई और पीआई की योजावानी छे परीक्षा, परीक्षा में कोरोना संक्रमित उम्मीदवारों आवे तेनो भय। पाटण एचएनजीयू में एमबीबीएस कथित गैररीति बाद आज ऑनलाइन वेबसाइट पर तमाम परिणामों हटा, परिणामों हटाता एमबीबीएस पास थे कौभांड की शंका। पाटणनी एचएनजीयू में एमबीबीएस विद्यार्थी ने खोटी रीते पास करवा मामले सीएम रूपाणीए कहूं कि रिपोर्ट में जे गुनेगार हशे तेनी सामे कार्यवाही करवामां आवशे, कुलपति के सेनेट सभ्य कोई ने पण छोड़वामां नहीं आवे। गोंडलनो कुख्यात फरार आरोपी निखिल डोंगा झड़पाई गयो छे, नैनीताल थी पूर्व कच्छ एलसीबीए झड़पी पाड्यो, सोमवारे हॉस्पिटल में थयो हतो फरार।
राजकोट में 8 वर्षनी बाळा साथे दुष्कर्म। किशोर तावड़े नामना शख्से आचरी दुष्कर्म। घर पासे रमवा आवेली बाळकी साथे आचरी दुष्कर्म। आरोपी किशोर तावड़े ने पोलीसे झड़पी पाड्यो। आयशाना अपघात मामले आरोपी पति आरिफ ना कोर्टे जामीन कर्या नामंजूर। कोर्टे कह्युं के आवा आरोपीओ ने जामीन थी छूट ना आपवी जोईए। जामीन मुक्ति थी समाज में गुनाहित प्रवृत्ति ने वधु प्रोत्साहन मळी शके छे। अमदावाद में विद्यार्थी नुं अपहरण करी नग्न वीडियो बनावनारनी धरपकड़। एक युवती ने पामवा बे प्रेमी बाखड़ा होवानुं आव्युं सामे। एक प्रेमीए बीजा प्रेमीनुं कर्युं हतुं अपहरण। अमदावाद में इंस्टाग्राम पर युवक ने धमकी आपनार शख्स की धरपकड़। साइबर क्राइम में स्मित उर्फे लाला की करी धरपकड़। बे बहनों नग्न फोटा बनावी युवती पासे शारीरिक मांग करी हती। अमदावाद वाळाजनी कृष्णानगर चाली हाथ में तलवार लई मकान में घुसी असामाजिक तत्वों करी तोड़फोड़। मकान में तोड़फोड़ बाद आग चंपी करी। वाळज पुलिस 15 थी वधु लोगों सामे गुनो नोंध्यो। सूरतना अठवा तलावड़ी में शाकभाजी वेचनार ने मार मारी अपहरण करवामां आव्यु। असामाजिक तत्वों आतंक सीसीटीवी में थयो कैद। आरोपी विरुद्ध पुलिसे करी सामान्य कार्यवाही। सूरतना वेसू में अतुल वेकरिया ड्रिंक एंड ड्राइव केस। अतुल वेकरिया सामे नवी कलम उमेरवामां आवी। अतुल वेकरिया जामीन था रद्द। अकस्मात में उर्वशी चौधरी थयुं हतुं निधन। भरूचना अंकलेश्वर में रहनाक मकान में तस्करों करी चोरी। चोरी करता तस्करों सीसीटीवी में थया कैद। तस्करों रोकड़ रकम लई फरार थया छे। भरूच में दांडिया बजार विस्तार में 3 लोगों ने लाग्यो करंट। कपड़ा सुकवा गयेली महिला ने लाग्यो करंट। डीजीवीसीएल ने लाइन में वीज करंट लाग्यो। गढ़ा गोपीनाथ जी मंदिर आचार्य पक्ष स्वामी घनश्याम वल्लभदास जी ने 2 वर्ष में तड़ीपार की नोटिस। नायब कलेक्टरे पूर्व कोठारी ने तड़ीपार की नोटिस फटकारी। मुख्तार अंसारी पत्नीए राष्ट्रपति ने लख्यो पत्र। मुख्तार अंसारी की सुरक्षा माटे करी मांग। पंजाब की रोपड़ जेल में उत्तर प्रदेश की बांदा जेल में ट्रांसफर समय मांगी सुरक्षा। आज थी हरिद्वार में कुंभ मेला की शुरुआत। 12, 14 और 27 एप्रिल रोज थशे शाही स्नान। 8 से 15 एप्रिल सुधी शहर में वाहन ने लई जवा पर प्रतिबंध। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस हाईवे आज शुरू। हाईवे की शुरुआत तथा मुसाफरों समय की थशे बचत। खेडूत आंदोलन ने लईने आगेवान राकेश टिकेते जणाव्यु के आंदोलन हजू 8 महीना चलाववू पड़शे। आंदोलन नहीं थाय तो खेडूतोनी जमीन जशे। 10 मे सुधी खेडूतो पाक लईने त्यारबाद आंदोलन तेज थशे। कृषि कायदा विरुद्ध खेडूतो करशे प्रदर्शन। मे महीना में खेडूतो पगपाळा संसद मार्च करशे। 10 एप्रिले खेडूतो कुंडली मानेसर पलवर एक्सप्रेस करावशे बंद। 100 न्यूज में रोकाईशू एक ब्रेक माटे। 100 न्यूज पर शिवसेनाए अरविंद सावंत ने पण पार्टी मुख्य प्रवक्ता कर्या जाहिर। अत्यार सुधी संजय राउत ज पार्टी मुख्य प्रवक्ता। दिल्ली की गाजीपुर शाक मार्केट में उमटी पड़ी भीड़। कोरोना जाने के छे ज नहीं तेवा सर्जाया दृश्यों। मास्क सामाजिक अंतरनो अभाव। त्रीजा तबक्का में जयपुर और लखनऊ में वैक्सीनेशन माटे लोगों में उत्साह। मोटी संख्या में लोग वैक्सीन लेवा माटे उमटिया। मुंबईनी बजारों में मोटा भागना लोग मास्क पहेरता देखाया। लोग सामाजिक अंतरनु पण पालन करी रहा है। महाराष्ट्र सरकार की चेतवनी बाद लोगों में तकेदारी वधी। पंजाब सरकारे महिलाओं माटे लीधो मोटो निर्णय। आज थी राज्य परिवहन की बस में मफत में मुसाफरी। महिलाओं और युवतीओ राज्य में फ्री में मुसाफरी करी शकशे। अमरनाथ यात्रा माटे आज थी रजिस्ट्रेशन की शुरुआत। कोरोना की गाइडलाइन साथे थशे यात्रा। 2 रूट उपर थशे यात्रा। 12 कलाकनी अंदर सरकारे बदल्यो निर्णय। नानी बचत योजनाओं व्याजदर राख्या यथावत। नाणामंत्रीए ट्वीट करीने आपी जाणकारी। आजथी टीवी एसी फ्रीज और स्मार्टफोन मोंघा। कार और बाइक की किमतों में पण वधारो। दूध खरीदवा माटे पण आपवा पड़शे वधारे रूपया। घरेलू हवाई मुसाफरी पण थई मोंघी। सोनानी आयात में सतत घटाड़ो नोंधायो। नाणाकीय वर्ष 2020-21 में 29 टन सोनानी आयात। गत नाणाकीय वर्ष 2019-20 में 35.21 टन सोनानी आयात नोंधाई थी। सुपरस्टार अभिनेता रजनीकांत ने दादा साहेब फाळके एवोर्ड आपवानी जाहेरात। माहिती और प्रसारण मंत्रालय करी जाहेरात। श्रीनगर में भाजप नेता अनवर भट्टना घरे आतंकी हुमलो। हुमला में एक पुलिसकर्मी शहीद थया। हुमला में केटलाक सुरक्षा जवानों पण थया घायल। तमिलनाडु की चूंटी वच्चे डीएमके नेता ए राजा सामे इलेक्शन कमिशन की कार्यवाही। 48 कलाक सुधी ए राजा नहीं करी शके प्रचार। विवादित निवेदन ने लईने ए राजा सामे कार्यवाही। आज पश्चिम बंगाल और आसाम में बीजा तबक्का मतदान थयू। हाई प्रोफाइल नंदीग्राम बैठक पर सौनी नजर रहेशे। ममता बेनर्जी और शुभेंदु अधिकारी वच्चे जंग।
नंदीग्राममां मतदान वच्चे भाजपना कार्यकर्ता उदय शंकरनो आपघात। टीएमसी धमकी आपी रह्युं होवानो भाजपे लगाव्यो आरोप। आत्महत्यानी घटना बाद लोकोए कर्यो मतदाननो बहिष्कार। बंगाळना केशपुर बूथ पर टीएमसीना कार्यकर्ताओए भाजपना पोलिंग एजेंटने मार्यो मार। इजाग्रस्त पोलिंग एजेंट तन्मय घोषनी कारमां पण करी तोड़फोड़। तन्मय घोषने होस्पिटलमां दाखल कराया। खड़गपुरनी डेबरा बैठक पर भाजपना कार्यकरो ने टीएमसीना कार्यकरो वच्चे बबाल। टीएमसीना कार्यकरोए मत आपता रोक्या होवानो भाजपनो आरोप। नंदीग्रामना कमालपुरमां बूथ नंबर 70नी पासे मीडिया कर्मचारीओनी गाड़ी पर हुमलो। शुभेन्द्र अधिकारीए जणाव्युं कि आ जंगल राज छे। मीडिया अमारा देशनो स्तंभ छे। आ आखा देशने जोवुं जोईए। तो बंगाळना घडलमां मापका कार्यकर्ताओए टायर सळगावीने कर्युं प्रदर्शन। टीएमसी कार्यकर्ताओ एजे वोट नाखवा माटे न जवा देवानो कर्यो आक्षेप। बंगाळनी चूंटणी पर शिवसेना नेता संजय राउते जणाव्युं कि बंगाळमां असल महाभारतनुं युद्ध चाली रह्युं छे। नंदीग्राम बैठक परथी મમતા બેનર્જીની ચૂંટણી જીતશે તેવું જણાવ્યું। पश्चिम बंगाल में आईटीबीपी जवानों ने सराहनीय कामगिरी। पूर्व मेदिनीपुर में मतदान दरमियान वृद्ध चाली न सकता आईटीबीपी जवानों ने आप्यो सहारो। रोकाईशु वधु एक ब्रेक पर। आज थी अमेरिका में H-1B वीजा प्रतिबंधों हटशे। आईटी एंजीनियरों ने यूएस मोकलवानो मार्ग मोकळो बनशे। सिलिकॉन वेली की मोटी कंपनीओ आईटी सेक्टर की कंपनीओं ने लाभ थशे। वीजा वगर नेपाल थी भारतीय बॉर्डर में प्रवेश कर रहेली केनेडियन महिला की धरपकड़। बिहार ना रक्सौल में इमिग्रेशन विभाग विदेशी महिला की करी धरपकड़। महिला पास थी नेपाल ना मळ्या वीजा। फ्रांस में कोरोना संक्रमण बन्यू घातक। फ्रांस में राष्ट्रपति मैक्रो ने फरी करी लॉकडाउन की जाहरात। 4 अठवाडिया सुधी रहेशे लॉकडाउन। रशियाए पशुओं माटे बनावी कोरोना वैक्सीन। विश्व में सौ प्रथम वक्त रशियाए पशुओं माटे बनावी वैक्सीन। कृषि सुरक्षा की संभाल राखती संस्थाए कर्यो दावो। एप्पल करता 20 गणा वधु डेटा एकठा करे छे गूगल। आईएमईआई हार्डवेर सीरियल नंबर सीम कार्ड नंबर सहित की जानकारी छे शामिल। ट्रिनिटी कॉलेज रिसर्च में खुलासो। यूट्यूब पर थशे मोटो बदलाव। आगामी दिवसों में वीडियो में नहीं देखाय डिस्लाइक बटन। अत्यार सुधी में देखात हतु लाइक और डिस्लाइक बटन। आईपीएल 2021 पहला चेन्नई सुपर किंग्स ने झाटको। ऑस्ट्रेलियाना फास्ट बॉलर जॉस हेजलवुडे टूर्नामेंट थी पोतानुं नाम लीधु परत। परिवार साथे समय वितावा माटे नक्की कर्युं। सना खान ने पतिए आप्यू सरप्राइज। बुर्ज खलीफा में सना ने पीवड़ावी गोल्ड प्लेटेड कॉफी। सनाए सोशियल मीडिया में फोटो कर्या शेयर। अभिनेत्री और सांसद किरण खेर ने ब्लड कैंसर। भाजपा सभ्य अरुण सुदे प्रेस कॉन्फरेंस करीने आपी माहिती। मुंबई में चाली रही छे सारवार। फिल्म रेम्बो माथी टाइगर श्रॉफ थया बहार। साउथ ना सुपरस्टार प्रभास ने कराया रिप्लेस। वॉर 2 बागी 4 ने हीरोपंती 2 में जोवा मळशे टाइगर श्रॉफ। एक महत्वपूर्ण समाचार मिली रहा है तेनी पर नजर कर लिए तो रेमडेसिविर इंजेक्शन नो पूरतो जत्थो उपलब्ध छे। फूड एंड ड्रग्स विभागे आ अंगे स्पष्टता करी छे। तेमणे जणाव्युं छे कि खानगी हॉस्पिटल में 13,860 इंजेक्शन उपलब्ध छे तो कंपनी डेपो में 19,105 इंजेक्शन उपलब्ध छे। तेमज अमदावाद में 5,478 वडोदरा में 2,290 इंजेक्शन छे। वातरफ सूरत में 1,852 राजकोट में 216 इंजेक्शन छे तो महेसाणा में 414 इंजेक्शन उपलब्ध है। कोरोना की सारवार माटेनी दवाओनो पूरतो स्टॉक उपलब्ध है।